बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फजलुर रहमान है। हम मियाँ वाली ट्रक से आए हैं। मेरी वाइफ का प्रॉब्लम था, घुटनों और रीढ़ की हड्डी का, उनमें दर्द था। तो हम पहले इलाज कराते रहे हैं काफ़ी फैसलाबाद से, अब ठीक नहीं हुए। अभी हम इधर आए हैं, CPT का इलाज शुरू किया है। इससे काफ़ी 90% तकरीबन बेहतर हुई है और इंशाल्लाह मज़ीद जो है ना बेहतर हो जाए। आप लोगों को भी मेरा मशवरा है कि आप CPT की तरफ रुजू करें, आपको बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा।